temperature law. So this is a pressure temperature law, is also called as the Amundsen's law. So actually in 1702, what happens, this Amundsen has discovered this law while building an air thermometers. And Mr. Gay-Lussac, after that Gay-Lussac, with the help of Charles Law, he studied this temperature variation of this volume with temperature and extended the Charles Law. So actually, erroneously, by mistake, we are saying Gay-Lussac's law, Amundsen's law, is the pressure temperature law, but this is wrong. So actually, Amundsen's law is given by, pressure temperature law was given by Amundsen, not Gay-Lussac's. So this is the wrongly we are speaking. So Gay-Lussac only investigated the relationship between volume and temperature, that is Charles' law, not pressure and temperature. Keep in mind, this is a very important thing. Amundsen only gave the pressure temperature law, not given by the Gay-Lussac's law. So what does this law contain? So this law is actually, you can see he did experiment, like if you take two vessels in which here pressure is constant, not pressure, volume is constant. So this is the some gas is inside this kind of vessel and some weight is there. So some pressure is there, some volume is there, temperature is there. So if you increase the temperature and you adjust this lid in such a way that the pressure becomes, volume becomes constant, not pressure, volume becomes constant. So we have to make the volume constant in each case, but we are increasing temperature. So on increasing temperature, the pressure must increase. So here we can see there is one weight and here there is three weight. So weight has been increased to maintain the volume. So if you again increase the temperature, again you have to increase the weight. So on increasing temperature, the energy present by the molecules inside will increase. So when this energy will increase, then definitely the pressure will automatically increase, keeping the different volume constant. So on the basis of this, it states that the pressure of a fixed gas, a fixed mass and fixed volume is directly proportional to the gas's absolute temperature. So absolute temperature means in Kelvin we are discussing. So we can write in this way, pressure is proportional to temperature, and here fixed mass, this is the fixed mass means moles, and this is the fixed mass, both should be constant. Means moles and volume dono constant hona chahiye, it should be both constant. So here we can write in the proportionally, P by T, that is equal to constant. What is P? P ho gaya pressure, T ho gaya temperature in Kelvin, and K is a constant value. So this is a constant, this is in Kelvin, so just taking the, both are different. This law holds true, why? Because temperature is a measure of the average kinetic energy of a substance. As the kinetic energy of a gas increases, its particle collide with the container walls more rapidly, thereby increase pressure. So temperature badhne se the kinetic energy badh jata hai, aur kinetic energy jaise badh jata hai, to uska pressure walls ke upar mein jo collision pressure se, wo bhi automatically increase kar jata hai. So if you take the constant pressure, to yahan par jo pressure aur temperature dono alag alag ho jayenge, to P1 T1 ye hoga, dusre condition mein P2 T2 hoga, तीसरी कंडीशन P3 और T3 हो जाएगा. तो ये अलग अलग कांस्टेंट है, और सभी कंडीशंस में जो मास और वॉल्यूम होंगे ये सभी कांस्टेंट होंगे. तो लेट अस सी, देखते हैं इसका ग्राफ कैसे प्लॉट करेंगे. सो दिस इज द ग्राफ, यू कैन सी हियर. तो यहाँ पर ग्राफ है, दिस ग्राफ्स आर कॉल्ड एज आइसोकोर्स ग्राफ. आइसोकोर्स का मतलब है सेम वॉल्यूम, कॉन्स्टेंट वॉल्यूम. तो ये प्रेशर टेम्परेचर ग्राफ है, यहाँ पर जस्ट लाइक चार्ल्स लॉ के, चार्ल्स का जो वॉल्यूम टेम्परेचर ग्राफ है बिल्कुल उसी के जैसा ही है. ये वॉल्यूम हो गया, अलग अलग वॉल्यूम के लिए अलग अलग स्ट्रेट लाइंस हैं. सो व्हेन दिस वॉल्यूम इज हेयर इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग, यहाँ पर वॉल्यूम देख रहे हैं बढ़ रहा है, तो टेम्परेचर बढ़ रहा है, तो प्रेशर भी आपका बढ़ता जा घट रहा है. तो प्रेशर इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू टेम्परेचर. यहाँ पर वॉल्यूम बढ़ेगा तो आपका ये टेम्परेचर बढ़ेगा, तो हमारा वॉल्यूम भी बढ़ता जाएगा. तो V1 इज इक्वल टू V2 इज ग्रेटर देन V3 एंड V4. तो ये चीज़ है. तो यहाँ पर अगर हम टेम्परेचर कॉन्स्टेंट कर देंगे तो इट इज़ इन्वर्सली प्रोपोर्शनल टू वॉल्यूम, तो बिल्कुल फिट बैठता है. इफ़ यू टेक द P/T कॉन्स्टेंट वैल्यू, तो यहाँ पर टेम्परेचर लीजिए, प्रेशर भी लीजिए, यू विल गेट द पैरेलल लाइंस. तो दीज आर द V1 V2 एंड V3. यहाँ पर ग्राफ ऊपर की तरफ बढ़ता है, दिस इज आइसोकोरिक ग्राफ इज गोइंग अपवर्ड डायरेक्शन.
सो वी कैन ड्रॉ लाइक दिस ऑल्सो, इस तरह का भी लिख सकते हैं पी इनवर्सली प्रोपोर्शनल टेम्परेचर। इस केस में अगर इफ़ यू टेक डायरेक्टली प्रोपोर्शनल तो ये ग्राफ आपको ऐसे हो जाएगा, इफ़ यू टेक इनवर्सली प्रोपोर्शनल तो ये हमारा ग्राफ हो जाएगा एक हाइपरबोलिक ग्राफ हो जाएगा एक फी वॉल्यूम के लिए। इफ़ यू टेक टी वर्सेज वन बाई बी तो ये भी ग्राफ आपका इस तरह का आ जाएगा, तो ये भी दिस ग्राफ विल बी एंड एट द इन्फिनिटी, यहाँ से भी आपको इन्फिनिटी इस लाइन को टच नहीं करेगी, इट नॉट कॉन्साइड विद दिस लाइन दिस इज द एक्स लाइन दिस वाई लाइन, यहाँ से भी कॉन्साइड नहीं करेगा। वी कैन राइट दिस पी टी ग्राफ इन टर्म्स ऑफ लॉगरिथम ऑल्सो, पी बाई टी इक्वल टू लॉग पी माइनस लॉग टी इक्वल टू कॉन्स्टेंट, लॉग पी इक्वल टू लॉग कॉन्स्टेंट प्लस लॉग टी, ये हमारा इंटरसेप्ट है, ये कॉन्स्टेंट ग्राफ है, ये हमारा लॉग पी वर्सेस लॉग टी के ग्राफ्स हैं। सो दीज आर द ग्राफ्स ऑफ द आईसो कोर्स। नाउ सी हियर एमेंटस ऑब्जर्व दैट प्रेशर ऑफ ए गैस एट जीरो डिग्री वेन केप्ट एट जीरो डिग्री सो इट इंक्रीज और डिक्रीज अकॉर्डिंग टू द रिलेशंस वेन टेम्परेचर इज चेंज कीपिंग द वॉल्यूम कॉन्स्टेंट। तो ये उसका अपने एक्सपेरिमेंट पर इसको ऑब्जर्व किया था। सो इफ़ यू टेक टी इक्वल टू जीरो, इफ़ यू टेक टी इक्वल टू जीरो तो प्रेशर कितना हो जाएगा पी नॉट, तो उसने कैलकुलेट किया था पी नॉट इक्वल टू के इंटू 273.15। तो देखिए के इक्वल टू पी बाई टी है तो के कितना हो जाएगा, के हो जाएगा पी नॉट डिवाइड बाई टी 273.15। तो इसको हम प्रेशर टेम्परेचर लॉस से इसको इसकी वैल्यू को पुट कर देंगे तो पी तो हो गया हमारा ये वाला और टेम्परेचर हो गया हमारा 1/273 और टी हो जाएगा इसके लिए टी प्लस 273.15 बस पी वन बाई टी वन इक्वल टू पी नॉट बाई टी नॉट। तो इसको हम यहाँ पर 273.15 से डिवाइड कर देंगे तो यू विल गेट दिस रिलेशनशिप। इसको अंदर ले आइए तो ये हो जाएगा 1 तो ये हो जाएगा टी बाई 273.15 तो इसमें कन्वर्ट हो जाएगा। तो वी कैन राइट इन अनदर फॉर्म पी इक्वल टू पी नॉट इंटू 1 प्लस बीटा इंटू टी। वॉट इज बीटा, बीटा इज द प्रेशर कॉफिशेंट। तो बीटा की वैल्यू को हम यहाँ भी लिख सकते हैं पी माइनस पी नॉट इक्वल टू पी नॉट इंटू 2, उसको सॉल्व करेंगे इसकी वैल्यू को पुट करके यू विल गेट दिस वैल्यू 3.6 इज 1 इंटू 10। तो ये एक्सपेरिमेंटल वैल्यूज़ हैं। तो इससे हमें क्या कंक्लूजन निकलता है, सो यहाँ से वी कंक्लूडेड दैट दस फॉर एवरी 1 डिग्री चेंज इन टेम्परेचर प्रेशर ऑफ ए गैस इज चेंजेड बाई 1/273.15 और वी कैन से 1/273 ऑफ द प्रेशर एट 0 डिग्री सेंटीग्रेड। तो जैसे कि हम लोग चार्ल्स लॉ में हम देखे थे कि पर डिग्री चेंज में हमारा 273 फ्रैक्शन से जो हमारा टेम्परेचर बढ़ रहा था ये वॉल्यूम बढ़ रहा था, उसी तरह यहाँ भी हमारा 1/273 के प्रेशर से 0 डिग्री प्रेशर से ये हमारा प्रेशर बढ़ता चला जाएगा पर डिग्री चेंज ऑफ टेम्परेचर में। तो ये बॉयल्स लॉ और चार्ल्स लॉ जो ये चार्ल्स लॉ और ये प्रेशर टेम्परेचर लॉ है दोनों एक दूसरे के सिमिलर पैटर्न में चलता है। एंड दिस लॉ हैज वन बिग लिमिटेशन दैट दिस लॉ फेल्स एट लो टेम्परेचर। लो टेम्परेचर में ये लॉ बिल्कुल फेल हो जाता है, क्यों, बिकॉज द वॉल्यूम ऑफ द गैस मॉलिक्यूल्स बिकम सिग्निफिकेंट, जो गैस के जो वॉल्यूम्स है वो बिल्कुल लो टेम्परेचर में कम हो जाते हैं तो फिर काम नहीं करता। इट इज़ वेरी लिमिटेशन ऑफ दिस लॉ। देर इज वन मोर मेथड टू गेट दिस डेरिवेशन ऑफ दिस लॉ, तो ये आप थोड़ा देख लीजिए। जैसे पी टी इक्वल टू पी नॉट प्लस पी नॉट इंटू टी बाई 273, ये एक्सपेरिमेंट से हमने डिराइव किया था। यहाँ पी नॉट इक्वल टू हम लिख सकते हैं 1/273, तो पी टी इक्वल टू पी नॉट 273 प्लस टी बाई 273, तो पी नॉट बाई टी बाई टी नॉट। और वी कैन राइट हियर पी टी बाई पी नॉट इक्वल टू पी नॉट बाई टी नॉट और वी कैन डायरेक्टली राइट पी इज प्रोपोर्शनल टू टेम्परेचर। तो यहाँ पर कंडीशन क्या है, वॉल्यूम एंड मोल्स शुड बी कॉन्स्टेंट। तो दिस इज द डेरिवेशन ऑफ ऑल लॉस। सो नाउ लेट अस सी सम प्रॉब्लम बेस्ड ऑन प्रेशर टेम्परेचर लॉ। तो ए क्लोज टैंक कंटेनिंग एयर एट 97 किलो पास्कल एंड 22 डिग्री सेंटीग्रेड सर्वाइव्स इंटैक्ट इन ए फायर इफ द टैंक इज एबल टू विदस्टैंड ए मैक्सिमम इंटरनल प्रेशर ऑफ 350 किलो पास्कल, व्हाट इज द मैक्सिमम टेम्परेचर इट कुड हैव रीच्ड ड्यूरिंग द फायर। तो ये हमारा प्रेशर टेम्परेचर लॉस है, ये जो हमारा रिलेशनशिप है पी वन बाई टी वन इक्वल टू पी टू बाई टी टू। तो P1 यहाँ दिया हुआ है 97, 273 प्लस 22 और यहाँ पर P2 दिया हुआ है 350 बाई T2, वी हैव टू फाइंड आउट T2। इसको जब सॉल्व करेंगे तो T2 की इतनी वैल्यू आ जाएगी, अगर डिग्री सेंटीग्रेड में लिखेंगे तो 791.4 डिग्री सेंटीग्रेड में कन्वर्ट हो जाएगा। इसको 273 से सब्सट्रैक्ट कर दीजिए, इसकी वैल्यू इतनी आ जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, ए गैस केप्ट इन ए क्लोज्ड वेसल इज हीटेड बाई 1 डिग्री सेंटीग्रेड
So during the process, the pressure of the gas is increased by 0.4%. तो गैस का प्रेशर 0.4% से इंक्रीज कर जाता है. एज्यूमिंग द गैस टू बी आइडियल, कैलकुलेट इट्स फाइनल प्रेशर. इसके फाइनल प्रेशर कितनी होगी? P1 सलीम एज्यूम करते हैं चीज 100 P, तो P2 कितना हो जाएगा? 100.4 P, क्योंकि इतना बढ़ रहा है. टेम्परेचर हमारा T है, तो इट इज इंक्रीज बाय 1 डिग्री सेंटीग्रेड. तो T2 हो गया T+1. तो बाई प्रेशर टेम्परेचर लॉ, P2 by P1 इक्वल टू T2 by T1. इसकी वैल्यू को पुट कर दीजिए, 100 P 100.4 P / 100, तो PP कैंसिल हो गया, टेम्परेचर T+1 by T B हो गया. अब दोनों तरफ -1 से डिवाइड कर दीजिए, माइनस कर दीजिए, सब्सट्रैक्ट कर दीजिए. ऑन सब्सट्रैक्टिंग सो विल गेट हियर 100.4 - 100.4 / 100, और ये हो जाएगा TD कैंसिल हो जाएगा, 1 / T बच जाएगा. तो यहाँ से T की वैल्यू आ रही है 200 / 0.4, 250 केल्विन. तो T2 कितना हो जाएगा? 250 + 1 251 केल्विन. तो ये हमारा फाइनल टेम्परेचर हो गया. एक प्रॉब्लम और है. ए गैस सिलेंडर कंटेनिंग कुकिंग गैस कैन विदस्टैंड ए प्रेशर ऑफ 14.9 एटमोसफेयर. द प्रेशर गेज ऑफ द सिलेंडर इंडिकेट्स 12 एटमोसफेयर एट 27 डिग्री सेंटीग्रेड. ड्यू टू ए सडन फायर इन द बिल्डिंग द टेम्परेचर स्टार्ट्स राइजिंग. सो एट वाट टेम्परेचर विल द सिलेंडर एक्सप्लोड. तो P1 हो गया हमारा 12 एटमोसफेयर, P2 हो गया 14.9 एटमोसफेयर, T1 हो गया 27 + 273 300 केल्विन. T2 कितना होगा? यूज द अगेन दिस लॉ, एमेंटन्स लॉ, प्रेशर टेम्परेचर लॉ. तो यहाँ पर लॉ को T2 इक्वल टू P2 इंटू T1 by P1. उसकी वैल्यू को पुट कर दीजिए, 14.9 × 300 / 12, तो 372.5 केल्विन में आ जाएगा. इफ़ यू वॉन्ट टू राइट इन डिग्री सेंटीग्रेड, तो इसको पूरे वैल्यू को 273 से सब्सट्रैक्ट कर दीजिए, यू विल गेट 99.5 डिग्री सेंटीग्रेड. सो दिस इज आवर आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन. देयर इज वन अनसॉल्व न्यूमेरिकल्स हैं, ये आपके लिए मैंने छोड़ रखा है. ये जस्ट यू ट्राई इट एंड ट्राई टू गेट दिस आंसर. दीज आर द आंसर्स, ये इनके आंसर्स हैं. मैं एक बार पढ़ देता हूँ. इन ए सील्ड गैस कंटेनर नियोन इज केप्ट एट 125 kPa एंड 300 केल्विन. द सिलेंडर इज स्लोली हीटेड टू 400 केल्विन. सो यूजिंग प्रेशर टेम्परेचर लॉ, प्रेडिक्ट द प्रेशर एट 400 केल्विन. इफ द मेजर प्रेशर इन द सिलेंडर एट 400 केल्विन इज 162 kPa, देन कैलकुलेट द परसेंटेज डिफरेंस. ये दो क्वेश्चन है, तो एक आंसर है 166.6 kPa और दूसरा का 2.76%. तो इसको आप ट्राई कीजिएगा, ट्राई करके खुद से सॉल्व कीजिएगा.